नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, काफी दिनों के बाद वीडियो आ रही है और इस वीडियो में मैं आपको बिहार इंटर लेवल की जो नोटिफिकेशन निकली है उससे एक अपडेट है, उसी के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों, अपडेट क्या है इसके बारे में तो मैं बताऊंगा ही। उससे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन समय पे मिल सके। तो दोस्तों, अपडेट में ये है कि जो नोटिफिकेशन आई थी उसमें एलडीसी की पोस्ट है, उसके बाद पंचायत सचिव की है, राजस्व कर्मचारी की है, और भी कई पोस्ट है। इसमें पंचायत सचिव और राजस्व कर्मचारी की जो वैकेंसी है वो सबसे ज्यादा है और लोग इस पे ज्यादा ही अप्लाई कर रहे हैं क्योंकि ये अच्छा खासा पोस्ट है। और दोस्तों, इसमें जो है वो इंटरमीडिएट क्वालिफिकेशन मांगी गई है समकक्ष, और इसमें टाइपिंग की अनिवार्यता नहीं है। हालांकि दोस्तों, पंचायत सचिव में एक डिजायरेबल क्वालिफिकेशन है, अगर है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी, यानी कंप्यूटर ज्ञान होना चाहिए और एमएस ऑफिस का ज्ञान। तो दोस्तों, वो कोई नेसेसरी नहीं है। लेकिन दोस्तों, एक नोटिफिकेशन हाल में आई थी, बिहार एसएससी के द्वारा निकाला गया था। उसमें कुछ अमेंडमेंट जो है किया गया है। लेकिन दोस्तों, ये अमेंडमेंट क्या है इसी के बारे में बताता हूँ। दोस्तों, जो अमेंडमेंट में बात है वो ये है कि पहले तो इसमें जो टाइपिंग की क्वालिफिकेशन नहीं मांगे वो बिल्कुल ही वही रहेगी, क्योंकि आपको एग्जामिनेशन होने के बाद जब सिलेक्शन हो जाएगा तो डिपार्टमेंट में आपको जब ज्वाइनिंग हो जाएगी उसके बाद जॉब कंफर्मेशन के लिए जो ये कैबिनेट सेक्रेटरी राजभाषा से जो नोटिंग एंड जो है ड्राफ्टिंग का जो परीक्षा लिया जाएगा या कंप्यूटर ज्ञान का जो एग्जाम होना है, जिस तरह का एग्जाम होना है वो जॉब में एंट्री होने के बाद होगी, यानी और उसके देने के बाद ही जॉब कंफर्म होगी। कई सारे ऐसे डिपार्टमेंट में दोस्तों होता है कि जब डायरेक्ट पोस्ट पे भर्ती होती है उसके बाद उस डिपार्टमेंट से संबंधित कुछ एग्जाम होता है, उसको देकर जॉब कंफर्म होता है। तब तक आप प्रोबेशन पीरियड पर ही रहते हैं। तो इसमें चिंता करने की कोई बात नहीं दोस्तों, क्योंकि जो नोटिफिकेशन में बात है वो पहले की तरह है। आप तैयारी कीजिए, उसमें टाइपिंग नहीं है। जब आप ज्वाइन होंगे तभी आपको ये देना है जॉब कंफर्मेशन के लिए। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गई होगी बात। ऐसे ही अपडेट्स के लिए मेरे चैनल पे बने रहें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब जल्दी जल्दी वीडियो अब आने लगेगी। कुछ वर्क हो रहा था ऑफिस में काफी ज्यादा, इसके वजह से वीडियो नहीं बन पा रहे थे। तो दोस्तों, अब आपको अपडेट्स मिलने में देर नहीं होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।